मेरे YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको खांसी जुकाम के बारे में कुछ पॉइंट बताऊंगी जो इस प्रकार हैं। सर्दी का मौसम आ चुका है, हमारे सबके घर में कोई ना कोई किसी को कभी खांसी जुकाम होता ही रहता है। ये पॉइंट्स बड़ों को, बच्चों को, सबको बांधे जा सकते हैं। और ये पॉइंट्स मैं आपको, जैसा कि मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बताया था कि टेप चाहिए होती है, मेथी चाहिए होती है और टेप कहाँ पे मिलती है, वो सब मैंने उसमें बता रखा है। तो आप मेरी पुरानी वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके मेरे पुरानी वीडियो देख सकते हैं। और अब मैं आपको वो पॉइंट बताने जा रही हूँ जो सर्दी में आप बांधकर जिनसे आराम मिलता है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से जैसे मैंने आपको पहले भी बता रखा है, ये मेथी की इस तरह से लाइन लगानी है और इस लाइन को अभी हम ये अपना राइट इस पे ये लिटिल फिंगर है, लिटिल फिंगर की ये नीचे वाली जो लाइन है इसके ऊपर हम ये मेथी बांधेंगे। इस तरह से इसको पूरा नीचे नीचे लगा देंगे। ये पूरा बांधने के बाद हम अभी इसकी एक और लाइन बनाएंगे मेथी की। उसके बाद हम एक पॉइंट और बांधेंगे इसके लिए। ये देखिए, इस तरह से मैंने ये दूसरी लाइन भी बना ली है ये पेपर टेप के ऊपर। अब मैं इसको, ये तो मैंने अपने इधर राइट हैंड की स्मॉल फिंगर के नीचे वाली लाइन पे ऐसे इसको राउंड करके बांधा हुआ है और ये मैं अब दूसरे लेफ्ट हैंड के अपनी रिंग फिंगर की नीचे वाली लाइन पे ही इसको इस तरह से बांधूंगी। ये कफ एंड कोल्ड दोनों के लिए फायदा करती है। इस तरह से देखिए, ये देखिए पूरा नीचे नीचे इसको ऐसे लपेट के सीधा और इस तरह से थोड़ा सा ऐसे हल्का हल्का दबा के प्रेस कर लें। ये पॉइंट अच्छी तरह से दब जाते हैं। फिर अब ये पूरे पॉइंट्स हमने दोनों बांध लिए हैं। इसके अलावा भी एक पॉइंट्स और है, जैसे हमारी रात को सोते वक्त नाक बंद हो जाती है, हम लेटते हैं तो जुकाम के टाइम में बहुत दिक्कत होती है। उसके लिए हमें ये एक मेथी का दाना हमें सिर्फ इस वाली इंडिकेट फिंगर के ऊपर बिल्कुल नेल के पास में यहाँ पे, ये देखिए पहले मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ कहाँ हमें लगाना है। ये देखिए, ये मेरी इंडिकेट फिंगर है और ये दाना जस्ट नेल के हमारे यहाँ पास में ऐसे ऐसे रख के इसको हमें यहीं पे टेप से बांध देना है। ये देखिए, इसको हमने इसी तरह से लपेट के इस हाथ में भी और इस हाथ में भी, दोनों हाथों में बांधना है। ये हमारी जैसे सोते वक्त बच्चे की, बड़े की, किसी की भी नाक बंद हो जाती है सर्दी में, सांस लेने में दिक्कत होती है फिर उसमें, तो इसको बांधने से हमें दोनों तरफ, दोनों हाथों में इस तरह से बांध लेने से आराम मिल जाता है। और हम बच्चा भी, बड़े भी, कोई भी आसानी से इस पॉइंट को बांध कर आराम से रिलैक्स से सो सकता है। इसके लिए एक पॉइंट और है जो मैं अभी आपको बता रही हूँ। अभी इसमें एक पॉइंट और रह गया है जो मुझे बताना है। ये देखिए, यहाँ पे ये हमारा थंब है, थंब के ऊपर यहाँ आप किसी पेन से, मेरे पास तो ये जिम्मी है पॉइंट के लिए ढूंढने के लिए, आप किसी पेन से भी इसको ढूंढ सकते हैं। जैसे ये यहाँ पे टच करेंगे, अगर आपको जब जुकाम हो रखा हो तक होगा ना, तो उस समय यहाँ पे काफ़ी पेन जैसा फील होगा। जहाँ पे ये ऐसे दबाने से पेन होगा ना, वहाँ पे आपको वो जुकाम का पॉइंट होगा। और दबाने से जब आपको ऐसा हल्का पेन जैसा फील हो तो वहीं पे ऐसे ही थंब के बीच में मैं आपको लगा के दिखाती हूँ कहाँ पे ये पॉइंट होगा। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसको एक मेथी रखी और जो है इसको बांध देना है। ये बंद है। इस तरह से ये पॉइंट जुकाम के लिए, सर्दी से संबंधित समस्या, कोई भी खांसी जुकाम के लिए काफ़ी अच्छे पॉइंट है, प्रभावशाली, एकदम आराम होता है इनको लगाने से। आपको बताया था कि मैंने ये सारे पॉइंट्स आपको सर्दी से संबंधित बताए हैं कफ एंड कोल्ड के लिए। तो
लाइक करने में कंजूसी न करें, प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।